आज है हमारे चैलेंज का डे 1 और भाई डे 1 का चैलेंज है स्वीट ब्लॉग्स की तरफ से। स्वीट ब्लॉग्स ने हमें कहा है कि बाइक को ऑफ रोडिंग ट्रैक पर लेकर जाओ और वहाँ पर 50 प्लस बाइक को दौड़ाओ। भाई मतलब 50 के ऊपर। भाई ये तो मेरे लिए इजी है, पिछले वीडियोस में आपने तो देखा ही होगा। और भाई आपका भी कोई चैलेंज होगा तो हमें कमेंट में बताना, आपका चैलेंज हम दूसरे दिन कंप्लीट करेंगे। तो आज बैटमैन है भाई हमारे साथ और भाई ऑफ रोडिंग ट्रैक पर आ गए भाई हम पहले। जाएगी क्या भाई? बाइक चले गई।